हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। आज मैं आपके लिए काऊ मिल्किंग लाई हूँ विद ओरिजिनल साउंड के साथ। तो मेरे पास काऊ नहीं है, तो मैंने लोगों के घर जाके काऊ मिल्किंग की है। आपके लिए काऊ मिल्किंग की वीडियो लाई हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच के साथ देखिएगा और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मीठा मैंने